हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट ASK सुलेमानी। उम्मीद है कि आप सब खैरियत के साथ होंगे। बारिश के बाद आज रात को अच्छी खासी बारिश हुई है और बारिश के बाद मौसम अच्छा हो गया है। गर्मी का जो ज़ोर है वो टूट गया है और हर चीज़ धुली और साफ़ सुथरी नज़र आ रही है। अभी माशाल्लाह जी, बड़ा अच्छा मौसम है और सीनरी भी बहुत अच्छी है। अच्छा व्यू है। सुबह सुबह का टाइम है। मैं निकला हूँ थोड़ी वॉक के लिए, क्योंकि वॉक इंसानी सेहत के लिए बहुत अच्छी है। इससे बंदा हाई ब्लड प्रेशर, शुगर, इस तरह की जो बीमारियाँ हैं, डिप्रेशन, इनसे बच जाता है बंदा। और इंसानी जिस्म का जो वज़न है वो भी नॉर्मल रहता है। हल्की फुल्की एक्सरसाइज किया करें। अपनी ज़िंदगी की तमाम तर मसरूफियात में से थोड़ा सा वक्त अपनी सेहत के लिए भी स्पेयर कर दिया करें। इंसान दुनिया के अंदर कुछ ज़्यादा ही मगन हो गया है। किसी के पास वक्त ही नहीं है, ना अपनी सेहत के लिए, ना किसी दोस्त बाप के लिए। خراب کرده برو فکر سوریشه सियाने कहते हैं जी, जान है तो जहान है। वाकई कोई शक नहीं। इंसान का जिस्म, इंसान की जान अगर ठीक है तो इंसान दुनिया के सारे काम कर लेता है। जब जान या जिस्म ठीक ना हो तो आसान से आसान काम करना भी मुश्किल हो जाता है। इसलिए अपनी ज़िंदगी की जो मसरूफियात है उसमें से थोड़ा सा वक्त अपनी सेहत को दे दिया करें।
अभी भी आसमान में बादल हैं और बारिश जैसा सामान बना हुआ है।